गुड मॉर्निंग. टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस विद यू टॉपिक डोमेन नेम सिस्टम. फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल गिव यू इंट्रोडक्शन व्हाट इज डोमेन नेम. देन वी विल स्टडी डीएनएस कंपोनेंट्स. वी विल डिस्कस व्हाट इज नेम स्पेस, व्हाट आर रिजॉल्वर्स एंड देन व्हाट आर नेम सर्वर्स. सो लेट अस हैव अ लुक एट द इंट्रोडक्शन. नाउ सपोज वी हैव अ कंप्यूटर कनेक्टेड टू द इंटरनेट. And if this computer wants to share some information, if it wants to communicate with another computer system which is also connected to internet, then this system must have some IP address. Similarly, the another computer system also should have an IP address if it wishes to communicate with the first system, if it wants to send some data or to share some resources. So both of them need to have some unique IP addresses in numerical form. Now here we have written 128.175.13.92. Now this numerical address is called IP address. And here I have written stanford.edu. This is the domain name. Okay. Domain name is a simple English name, whereas IP address is a numerical address. It has four decimal parts, which are separated by dots. It is also called Doctor Decimal Notation. And for users, it is very difficult to remember the IP address time and again when we have to request web pages, we have to open websites. But we can very easily remember domain names, like here we have written stanford.edu, google.com, or any website that you wish to enter, you always enter it by its domain name. But when we have to access, when we have to download the web page, we require the IP address also. But in our web browser, we always type the domain name like google.com. Now at the back end, it is the responsibility of the browser to fetch the corresponding IP address also, because communication on internet is always through IP addresses. So at the back end, the domain name is converted into IP address, and then the communication happens through IP address only. Now, what are the components of DNS system? Now, in DNS system, first of all, we have a component called namespace. It will provide you specifications for the namespace, like you can have .com, .edu, .in, where you have to access the web page. We have next resolvers. Now resolvers, these are the client programs which will extract information from name servers. What happens, your browser will act as a client whenever you write down a domain name like google.com. Now browser will have to find the IP address of the Google server. How will it find? So there comes a component called resolver component at the back end. This component works like in our phone, we have address book, we have a contact number for every contact name. We cannot remember contact numbers of our contacts. We use the contact name to call them. Similarly, we cannot remember the IP addresses of every website. We can remember their domain name. So we access them through their domain names. We type their domain name in the browser, but at the back end, we have a domain name server in which there is a list of IP addresses corresponding to every domain name. And this translation from domain name to IP address will happen at the back end. जब भी कभी हम अपने web browser में कोई domain name लिखते हैं, जैसे कि google.com, तो हमारा browser जो है back end में पहले इसको एक IP address में convert करवाता है. कैसे? वो एक domain name server को हमारी request भेजता है. उस डोमेन नेम सर्वर के ऊपर एक लिस्ट बनी होती है डोमेन नेम और आईपी एड्रेस की. वहां से हमने जो डोमेन नेम लिखा उसका कॉरेस्पॉन्डिंग आईपी एड्रेस फाइंड आउट करके फिर उस कंप्यूटर को एक्सेस करता है और रिक्वेस्टेड वेब पेज को डाउनलोड करता है. ठीक है, तो जो फर्स्ट कॉम्पोनेंट होता है बैक एंड पे जो चलता है वो रिजॉल्वर होता है. ठीक है, नेक्स्ट कॉम्पोनेंट है हमारे पास नेम सर्वर. नेम सर्वर जो है एक ऐसा सर्वर होता है जिसके पास आईपी एड्रेस तो नहीं है, बट उसके पास एक ऐसे सर्वर का एड्रेस होता है जहाँ पे कि हमारा आईपी एड्रेस सेव हुआ होता है.
तो वो हमारी रिक्वेस्ट को आगे फॉरवर्ड करता है। Now we can have different domain names. If we write .com, that is one domain. इसके अंडर हमारी बहुत सारी domains हो सकती हैं। ऐसे ही if we have a domain .edu, इसके अंडर हमारे पास सब domains हो सकती हैं। For the country India, suppose we have domain .in, उसके अंडर हमारे पास further .com, .edu, .gov, ये सब domains हो सकती हैं। तो इस first कंसेप्ट को हम बोलते हैं नेम स्पेस डिफाइन करना, मींस अपनी डोमेन डिफाइन करना। उसके बाद रिजॉल्वर क्या होता है? रिजॉल्वर हमारा फर्स्ट कंपोनेंट होता है जब हमारा ब्राउजर जो है डोमेन नेम की रिक्वेस्ट हैंडल करता है डोमेन नेम सर्वर को, तो फर्स्ट कंपोनेंट उसका जो फंक्शन करता है वो होता है रिजॉल्वर। इसको हम DNS रिकर्सर भी बोलते हैं। ये हमारी डोमेन नेम की रिक्वेस्ट आगे एक नेम सर्वर को भेजता है। उस नेम सर्वर के पास हमारा आईपी एड्रेस तो नहीं होता है, बट उसके पास नेक्स्ट सर्वर का एड्रेस होता है जो हमें आईपी एड्रेस दे सकता है। तो वो अपने रिस्पॉन्स में हमें एक सर्वर का एड्रेस भेजता है जिसको रिजॉल्वर फिर से कॉन्टेक्ट कर सकता है। और ये प्रोसेस कैसे होती है? नाउ लेट अस सी। हमारा जो ब्राउजर है, ठीक है, उसने एक सर्वर को रिक्वेस्ट भेजी फर्स्ट स्टेप में। उस सर्वर के पास आईपी एड्रेस नहीं है, बट किसी और सर्वर का एड्रेस है जहाँ पे हमें आईपी एड्रेस मिल सकता है। तो उसका रिस्पॉन्स हमारे क्लाइंट को ये रिटर्न करता है। अब हमारा क्लाइंट जो है वो न्यू सर्वर को अपनी रिक्वेस्ट भेजता है। अगर तो न्यू सर्वर के पास आईपी एड्रेस है तो वो रिटर्न कर देगा, अदरवाइज वो हमें नेक्स्ट सर्वर का एड्रेस दे देगा। तो हम नेक्स्ट सर्वर को रिक्वेस्ट भेजते हैं अपनी, ठीक है। नेक्स्ट लेवल पे हमारी रिक्वेस्ट हैंडओवर हुई, अगर उसके पास उस सर्वर ने भी बोल दिया कि आई डोंट नो, देन दैट सर्वर विल आल्सो रिटर्न यू द एड्रेस ऑफ नेक्स्ट सर्वर। देन यू विल सेंड योर रिक्वेस्ट टू नेक्स्ट सर्वर, एंड इफ दैट सर्वर आल्सो डज नॉट नो द आईपी एड्रेस ऑफ योर डोमेन नेम, देन इट विल सेंड योर रिक्वेस्ट टू अनदर सर्वर, ठीक है। और उस सर्वर के ऊपर अगर आपको आईपी एड्रेस मिल गया, दैट मीन्स दैट इज योर मेन सर्वर। जैसे आपने google.com टाइप किया था अपने क्लाइंट पे, तो google.com का सबसे पहले रिजॉल्वर के पास रिक्वेस्ट जाती है, और रिजॉल्वर जो है स्टेप बाय स्टेप नेक्स्ट सर्वर तक रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करता रहता है जब तक कि हम मेन गूगल सर्वर पे नहीं पहुंच जाते और वहां पे हमें एड्रेस नहीं मिल जाता। जैसे ही हमें यहाँ पे आईपी एड्रेस रिसीव होता है तो हमारा क्लाइंट जो है वो उस कंप्यूटर सिस्टम को, जो कि इस केस में गूगल का सर्वर है, उसको एक्सेस करता है और वहां से पेज डाउनलोड कर लेता है, ठीक है। नाउ दिस प्रोसेस कैन बी डन इन रिकर्सिव मैनर ऑल्सो। That means client ने पहले first server को request भेजी, अब first server जो है वो client को वापस response भेजेगा second server का। इसके बजाय हमारा first server automatically second server को request handover करता है, then this will handover the request to third server, which will further handover it to next server, and so on, जब तक कि हम Google के server तक नहीं पहुंच जाते, ठीक है। तो पहले हमने जो request की थी उसको iterative resolution बोलते हैं। उसमें हर लेवल के ऊपर सर्वर जो है वो नेक्स्ट सर्वर का एड्रेस हमारे क्लाइंट को रिटर्न करता है, और फाइनली क्लाइंट ही जो है वो डेस्टिनेशन सर्वर को एक्सेस करता है। लेकिन ये जो रिकर्सिव रेजोल्यूशन है, इसमें क्या है, हर सर्वर नेक्स्ट सर्वर को खुद कॉन्टेक्ट कर रहा है और रिक्वेस्ट फॉरवर्ड कर रहा है। तो जो फाइनल सर्वर है हमारा गूगल सर्वर, ठीक है, अब वो क्या करेगा, रिस्पॉन्स रिटर्न करेगा वन बाय वन टू दी सक्सेसिव सर्वर्स, और फाइनली जो है ये रिस्पॉन्स सभी सर्वर्स के थ्रू पास करता हुआ हमारे क्लाइंट तक पहुंचेगा, ठीक है। सो दिस इज नोन एज रिकर्सिव रेजोल्यूशन। तो ये दो तरह की प्रोसेसेस हैं जिसके थ्रू तुम्हारा आईपी एड्रेस ट्रांसलेट हुआ है डोमेन नेम से आईपी एड्रेस में। जो तुमने क्लाइंट में किसी भी वेबसाइट का डोमेन नेम लिखा था उसको आईपी एड्रेस में बैकएंड में ट्रांसलेट किया गया है डोमेन नेम सिस्टम का, जो ये कंपोनेंट है रिजॉल्वर और कॉम्बिनेशन ऑफ सर्वर्स, इनको यूज करके ये जो ट्रांसलेशन परफॉर्म की गई है, उसके बाद तुम अपना रिक्वेस्टेड वेब पेज जो है वो एक्सेस कर सकते हो। अब हमारा जो नेम सर्वर है उसका अगर हम आर्किटेक्चर देखें, जो मतलब हमने सर्वर्स यूज किए हैं, कॉम्बिनेशन ऑफ सर्वर्स हमने यूज किए हैं, व्हाट इज द आर्किटेक्चर ऑफ दोस सर्वर्स,
हर सर्वर के पास एक अपनी कैश मेमोरी होती है जिसमें वो मोस्ट रिक्वेस्टेड वेब पेजेस एंड मोस्टली रिक्वेस्टेड आईपी एड्रेसेस और कॉरस्पॉन्डिंग डोमेन नेम्स वो स्टोर किए होते हैं, ठीक है। तो इसमें एक कैश मेमोरी होती है जिसमें रिस्पॉन्सेज जो है हम नेम सर्वर से भी सेव करते हैं। एक इसमें पार्ट कॉम्पोनेंट होता है, अथॉरिटेटिव डेटा बोलते हैं उसे हम। उसके अंदर क्या होता है, जो हमारा मास्टर डेटा होता है वो सेव हुआ होता है, और एक हमारे पास इसमें कॉम्पोनेंट होता है एजेंट जो कि क्वेरीज जनरेट करता है। अब हमारे पास एक रिजॉल्वर है, ठीक है, जो क्लाइंट कंप्यूटर है हमारा ब्राउजर। उसने क्या करना है, जब डोमेन नेम टाइप करना है तो सबसे पहले जो रिक्वेस्ट जाती है डीएनएस के रिजॉल्वर कंपोनेंट पे जाती है, ठीक है। अब जो डीएनएस का रिजॉल्वर कंपोनेंट है वो फर्दर कॉम्बिनेशन ऑफ सर्वर्स को डेटा रिक्वेस्ट, हमारी डोमेन नेम की रिक्वेस्ट फॉरवर्ड करता है। तो सबसे पहले जो हमारा सर्वर है उसके किस कंपोनेंट में हमारी क्वेरी गई, एजेंट के ऊपर। एजेंट का क्या काम होता है, वो क्वेरीज को चेक करता है, ठीक है। सबसे पहले हम कैश मेमोरी चेक करेंगे, अगर कैश मेमोरी में से हमें कॉरस्पॉन्डिंग आईपी एड्रेस मिल रहा है तो हम रिस्पॉन्स जनरेट कर देंगे, नहीं तो हमें नेक्स्ट सर्वर को रिक्वेस्ट भेजना पड़ेगा। फिर हमें नेक्स्ट सर्वर जो है उसकी कैश मेमोरी चेक करनी पड़ेगी, जो नेक्स्ट सर्वर है उसकी कैश मेमोरी में भी हमें अपना रिस्पॉन्स मिल सकता है, हमने वहां पर रिक्वेस्ट भेजी अपनी क्वेरी रिजॉल्वर के थ्रू, नेक्स्ट सर्वर के एजेंट पे क्वेरी भेजी, उसके कैश में चेक किया, तो उसकी कैश में डेटा अवेलेबल है तो वहां से जो है वो एजेंट आपको रिटर्न कर देगा, अदरवाइज आपको नेक्स्ट सर्वर के ऊपर जो है रिक्वेस्ट जो है आपकी फॉरवर्ड हो जाएगी, और नेक्स्ट सर्वर में से आपको रिस्पॉन्स अगर मिल जाता है इट्स वेल एंड गुड, अदरवाइज अगेन योर रिक्वेस्ट इज हैंड ओवर टू अनदर सर्वर। दूसरे सर्वर के भी फर्स्ट ऑफ ऑल आप एजेंट कॉम्पोनेंट में क्वेरी अपनी चेक करते हो, अगर वहां पर आपको कैश में से रिस्पॉन्स मिल जाता है तो रिटर्न हो जाएगा आपको, अदरवाइज अगेन इट विल बी हैंड ओवर टू अनदर सर्वर। Now you can look at the block diagram with how these functions are happening. सबसे पहले जो हमारा यूजर है वो क्लाइंट में कोई ना कोई डोमेन नेम टाइप कर रहा है, ठीक है, जिस वेबसाइट को ओपन करना चाहता है या जिस वेब पेज को ओपन करना चाहता है वो टाइप कर रहा है। तो हमारा जो ब्राउजर है वो इस डोमेन नेम के थ्रू वेब पेज को नहीं खोल पाता, उसको आईपी एड्रेस चाहिए होता है। तो ये सारी प्रोसेस जो है जो डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में कन्वर्ट करने की है ये बैकग्राउंड में चलती है, ठीक है। बैकग्राउंड में हमारे पास एक डोमेन नेम सर्वर होता है जिसमें फर्स्ट कंपोनेंट होता है रिजॉल्वर, उसके अलावा इसके पास नेम सर्वर्स के कॉम्बिनेशंस होते हैं, दे आर मल्टीपल नेम सर्वर्स, ठीक है। तो ये जो कॉम्पोनेंट्स हैं ये सारे क्या करते हैं, डोमेन नेम को आईपी एड्रेस में कन्वर्ट करते हैं जिससे हमें डेस्टिनेशन मशीन का आईपी एड्रेस पता लग जाता है। जब हमें डेस्टिनेशन मशीन का आईपी एड्रेस पता लग जाता है तो हमारा ब्राउजर उस मशीन को एक्सेस करके वहां से वेब पेज डाउनलोड कर लेता है। अब ये प्रोसेस फंक्शन कैसे करती है, जब हमने डोमेन नेम लिखा google.com तो हमारे ब्राउजर ने डीएनएस सिस्टम को ये डोमेन नेम पास कर दिया, और पहला कॉम्पोनेंट जो होता है डीएनएस सिस्टम का रिजॉल्वर होता है। रिजॉल्वर क्या करता है, अपनी कैश मेमोरी में चेक करता है कि क्या मेरे पास google.com सर्वर का आईपी एड्रेस पड़ा है, अगर उसके पास होता है तो वो रिटर्न कर देता है ब्राउजर को गूगल का आईपी एड्रेस, और यहीं से आपका वेब पेज डाउनलोड हो जाता है। अगर आपका आईपी एड्रेस जो है इसकी कैश मेमोरी में, रिजॉल्वर की कैश मेमोरी में सेव नहीं है तो फिर आपको कॉम्बिनेशन ऑफ सर्वर्स जो हैं वो यूज़ करने पड़ेंगे, जिसमें मैंने आपको दिखाया था आप आइटरेटिव रिकर्जन या रिकर्सिव रिकर्जन दोनों से फॉरन सर्वर्स को रिक्वेस्ट कर सकते हो। तो रिजॉल्वर क्या करता है, नेक्स्ट लेवल के सर्वर को रिक्वेस्ट भेजता है, ठीक है। जो नेक्स्ट लेवल का सर्वर होता है अगर उसके पास लिस्ट है डोमेन नेम के कॉरस्पॉन्डिंग आईपी एड्रेसेस की तो वो जनरेट कर देता है रिजॉल्वर को, और रिजॉल्वर अपनी कैश में सॉल्व कर स्टोर कर लेता है। लेकिन अगर जो नेक्स्ट सर्वर है जिसको हमने कॉल किया है
रूट सर्वर, अगर उसके पास आईपी एड्रेस की लिस्ट नहीं है तो वो क्या करता है, वो हमारी रिक्वेस्ट आगे हैंड ओवर कर देता है किसी और फॉरेन सर्वर को जिसके पास आईपी एड्रेस की लिस्ट हो सकती है, ठीक है, नेक्स्ट लेवल डोमेन सर्वर को वो हैंड ओवर कर देता है रिक्वेस्ट. नो इफ नेक्स्ट लेवल डोमेन सर्वर इज हैविंग द आईपी एड्रेस, इट विल रिटर्न इट बैक टू द रिजॉल्वर विच विल स्टोर इट इन कैश. बट इफ इट इज नॉट फाउंड इन नेक्स्ट लेवल डोमेन सर्वर, then it will hand it over to next foreign server, final server, and collect the address from there. और web server के ऊपर हमारे पास एक authoritative server होता है जिसको हम dictionary के form में ले सकते हैं, उसके ऊपर हर domain name के corresponding IP addresses पड़े होते हैं. तो ultimately हमारी जो request है resolver से होकर authoritative server पर जाती है और वहाँ से हमारा IP address जो हमें return होता है, फिर resolver उसको अपनी cache में स्टोर कर लेता है कुछ टाइम के लिए और वहाँ से हम एक्सेस कर सकते हैं अपना वेब पेज. जब हमारे पास आईपी एड्रेस आ गया है तो हम अपना वेब पेज डाउनलोड करके उसको एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है. सो दिस इज हाउ द कन्वर्जन टेक्स प्लेस. और इस कन्वर्जन को जो कि डोमेन नेम से आईपी एड्रेस में ट्रांसलेशन हो रही है, इसको हम डीएनएस लुकअप कहते हैं. यूजर ने एक क्वेरी की, कैश में चेक किया, रिजॉल्वर में लुकअप किया, अगर वहां से उसको रिस्पॉन्स मिल गया तो वेल एंड गुड, अदरवाइज जो क्वेरी है वो फॉरन नेम सर्वर पे जाती है, ठीक है. और फॉरन नेम सर्वर जो है अगर उसके पास रिस्पॉन्स है तो वो रिजॉल्वर को जनरेट कर देगा और फॉरन नेम सर्वर को फर्दर मल्टीपल कॉम्बिनेशन ऑफ सर्वर्स को रिक्वेस्ट करना पड़ सकता है रिस्पॉन्स जनरेट करने के लिए. अल्टीमेटली हमारे पास जो रिस्पॉन्स आया है रिजॉल्वर का, वो रिजॉल्वर अपनी कैश में कुछ अमाउंट ऑफ टाइम के लिए सेव कर लेता है और यूजर जो है इस तरह से अपना वेब पेज जो है उसके आईपी एड्रेस के थ्रू एक्सेस कर सकता है, ठीक है. तो डीएनएस के मैसेजेस दो तरह के होते हैं, क्वेरीज जो यूजर ने जनरेट की और रिस्पॉन्स जो सर्वर ने जनरेट किया. और ये हमारा जो हम टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल यूज करते हैं उसके ट्रांसपोर्ट हेडर में, ठीक है, हमारे डीएनएस के मैसेजेस जो होते हैं वो सारे सेव होते हैं, ठीक है. We have IP header, we have UDP header, then it is followed by DNS message in our TCP/IP protocol headers. There is one form of DNS which is called dynamic DNS. What we have here is clients are accessing each other on the internet through IP addresses. IP addresses are being obtained through DNS server at the back end. Because user is entering domain names and domain names are being translated into IP addresses and returned back to the client to access the requested web pages. So I hope it is clear to all of you. We have discussed the translation of domain name into IP address, the methods of these translation. We have studied the components of domain name system. We have studied the process of conversion of when you type a domain name in your browser and how it gets converted into the IP address and how we access the web pages. So I hope this is clear to all of you, and thanks to all of you for listening.